तुम लोग को रोड दिख रही है क्या? नहीं मेरे को नहीं दिख रही, क्योंकि मेरे को उम्मीद ही नहीं दिख रही। रोड कहाँ दिखेगी? और कुछ गंदा नहीं हो सकता क्या? मजाक नहीं, कंट्रोल। अब तो गया बेटा तेरे। आप रुक जा, अब तो रह गया। मैंने बाइक का डाल रखा है इसमें ऑलरेडी। तो डराना पड़ता ना आपको। मैं ऑलरेडी बहुत डरा हुआ हूँ 1000 किलोमीटर से। और कितना डरा हो गया मेरे को। फोटो घेतला ना, वापस केला म्हणून आपला मेसेज टाकून दे जाओ। चलो थैंक यू सो मच भैया।